मटके का पानी डाल देता है वो फूल बन जाती है। फिर कालू कौआ बड़ी बेरहमी के साथ उसके सारे फूल तोड़कर वहाँ से भाग जाता है। बेचारी टुनटुनी फूल बनी वहाँ पर बेहोश पड़ी रहती है। उसकी सारी शाखाएं जमीन पर पड़ी थी। तभी कुछ देर बाद बहुत जोर से बारिश होने लगती है। टुनटुनी अपने पहले रूप में आ जाती है। वो बहुत जख्मी थी। तभी पिंकी चिड़िया वहाँ से गुजर रही थी और वो अपनी बहन को जख्मी देखकर उसे अपने घर ले आती है और उसकी मरहम